इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का दूसरा ओडीआई शुरू हुआ और बुमराह भाई ने कहा कि सबको छुट्टी दे दी और मुझे नहीं दी। यार ऐसे गेम में चीटिंग होगी ना तो मैं नहीं खेलूंगा, मैं जा रहा हूं। और टीम को ठीक है भाई मैं चलता हूँ बोलकर इंदौर की जगह अपनी फैमिली के पास निकल लिए। खैर मैच पे तो ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बॉलिंग की और फिर सिर्फ एक ही खुशी गायकवाड़ के तौर पर इनके पास आई। फिर तो अय्यर भाई ने आते के साथ ही ऑस्ट्रेलिया पर चौके बरसाने शुरू कर दिए। गिल तो वैसे ही फॉर्म में थे तो दोनों ने मिलकर खूब अंगारे बरसाए ऑस्ट्रेलिया पर और बड़े अग्रेशन के साथ अपनी अपनी सेंचुरी पूरी कर ली। उन दोनों के जाने के बाद राहुल भाई ने आकर कूटा, ईशान किशन ने आकर कूटा और सूर्या दादा ने तो इतना कूटा कि ओडीआई को T20 बना दिया। इंडिया ने दिया 400 रन का टारगेट जिसको चेस करने उतरी ऑस्ट्रेलिया तो शॉर्ट और स्पिन प्रसिद्ध कृष्णा के दूसरे ओवर के अंदर ही टपक गए और 9वें ओवर के अंदर फिर से बारिश आ गई। मैच रुका तो हमारे कमेंटेटर कब सिंगर के अंदर बदल के पता ही नहीं चला। बारिश के बाद मैच का रुख बदला और अश्विन भाई ने आते के साथ ही लबुशेन वार्नर और इंग्लिश को चलता कर दिया। लेकिन पता नहीं शॉन एबर्ट ऐसा क्या खा के आ गई कि हमारे गेंदबाजों को तगड़े तरीके से कूटने लगे। बड़ी मुद्दतों के बाद जाके 9वीं और 10वीं विकेट गिरी और मैच इंडिया ने जीता 99 रनों से। लेकिन ये जो कल फील्डरों ने दोबारा से कैच टपकाया है एक एक के लिए जाकर कुटाई होनी चाहिए। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का